إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال تعالى إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله في الأولين وصل على سيدنا محمد وآله في الآخرين وصل على سيدنا محمد وآله في كل وقت وحين میرے محترم دوستو اور بزرگوں اور بھائیوں اللہ تعالیٰ کے ہم سب کے اوپر ہم میں سے ہر ایک کے اوپر کروڑوں انعامات ہیں بے شمار احسانات ہیں اگر ہم اس کی گنتی بھی کرنا چاہیں تو ہماری زندگیاں کھپ جائیں گی ہم اللہ تعالیٰ کے ہم پہ کیے ہوئے احسانات کی گنتی بھی پوری نہیں کر پائیں گے لیکن کچھ نعمتیں ایسی ہوتی ہیں جو بے مثل ہوتی ہیں ان کی کوئی نظیر ہی نہیں ہوتی ان کی کوئی مثال ہی نہیں ہوتی ان جیسی کوئی اور نعمت نہیں ہوتی آنکھیں بھی بڑی نعمت ہیں زبان بھی بڑی نعمت ہے کان بھی بڑی نعمت ہیں ہاتھ اور پاؤں بھی بڑی نعمت ہیں جسم کی رگ رگ ہڈی ہڈی اور خون کا ہر قطرہ جسم پہ اگنے والا ہر بال اللہ کی نعمت ہے لیکن وہ نعمت یہ ساری نعمتیں وہ ہیں کہ جن کو ہم نے صرف دنیا میں ہی استعمال کرنا ہے جب تک ہم زندہ ہیں یہ آنکھیں دیکھتی رہیں گی مر جائیں گے تو آنکھیں دیکھنا چھوڑ دیں گی جب تک ہم زندہ ہیں زبان سے بولیں گے مر جائیں گے تو بولنے کی ضرورت ہی نہیں رہے گی کان سن رہے ہیں مر جائیں گے تو سننے کی ضرورت ہی نہیں ان کانوں کی ضرورت ہی نہیں رہے گی جسم کا سارا وجود اور جسم کی ہر ہر چیز یہ بہت بڑی نعمت ہے لیکن ان نعمتوں کا جو اثر ہے ان نعمتوں کا جو فائدہ ہے جب تک ہم زندہ ہیں تب تک ہے مر جائیں گے یہ جسم ویسے ہی مٹی میں مل کے خاک ہو جائے گا کیڑوں کی خوراک بن جائے گا لیکن ایک کچھ نعمتیں ایسی ہیں جس کا نفع انسان دنیا میں بھی اٹھاتا ہے اور موت کے وقت بھی اٹھائے گا اور قبر میں بھی اٹھائے گا اور قیامت میں بھی اٹھائے گا اور ہمیشہ ہمیشہ اس کا پھل کھاتا ہی رہے گا اس کا پھل کبھی ختم نہیں ہوگا اس کا نفع کبھی ختم نہیں ہوگا ان نعمتوں میں ایک بہت عظیم شان نعمت جس میں ہمارا کوئی ہمسر نہیں ہے ہمارا کوئی مثل نہیں ہے ہماری کوئی ٹکر کا نہیں ہے ہمارے کوئی رتبے کا نہیں ہے وہ نعمت یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں امتی بنایا اللہ اکبر کتنی بڑی نعمت ہے کسی کا کسی دنیا دار سے تعلق ہو جائے تو وہ فخر سے بتاتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے کبھی کبھی ڈی آئی جی صاحب کا فون بھی آ جاتا ہے اللہ کا شکر ہے وہاڑی کے ڈی سی صاحب سے بھی ہمارے رابطے ہیں اور کسی کا پرائم منسٹر سے ہو جائے اور کسی کا چیف منسٹر سے ہو جائے کسی کا گورنر سے ہو جائے اس کے تو پاؤں ہی نہیں ٹکتے زمین پہ وہ
तो कपड़ों से ही बाहर निकलना चाहता है, लेकिन क्या कहने उसके जिसको अल्लाह ने हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुश्तबा सरकारे दो आलम वजह कायनात रिसालत महाब सारी कायनात में सबसे अफजल ज़ाते गिरामी से जिसको नस्बत अता फरमाई हो, बताइए उसके क्या कहने, वो कितना खुश नसीब है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी उन नेमतों में अजीम शान नेमत है जिस नेमत का फल हम दुनिया में भी खा रहे हैं, खाते रहेंगे, मौत के वक्त भी खाएंगे, कब्र में भी खाएंगे, हशर में भी खाएंगे, क़यामत के दिन भी खाएंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने की निस्बत जिसे हासिल है वो बेसहारा नहीं है, वो बेसहारा नहीं है, वो बेसहारा नहीं है, वो बेसहारा नहीं है, वो बेआसरा नहीं है, बेआसरा नहीं है। क़यामत के दिन हमारे नबी का इरशाद है, इन जहन्नम लतुक़र्रबु यौमल क़ियामा लहा ज़फ़ीरुन व शहीक। हदीस पाक में इरशाद है कि कल क़यामत के दिन जब महशर का मैदान कायम होगा तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जहन्नम को हाज़िर किया जाए, जहन्नम को हाज़िर किया जाए। وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ जन्नत से भी पर्दे हटाए जाएंगे और जहन्नम को भी करीब लाया जाएगा, जहन्नम को भी पास लाया जाएगा। जब जहन्नम को हाज़िर करने का हुक्म सादिर होगा तो हमारे नबी का इरशाद है जहन्नम को 70 लगामें होंगी, हर लगाम से 70,000 फरिश्तों ने उसको पकड़ा हुआ होगा, मगर वो इतनी ताकतवर होगी कि ऐसे लगेगा जैसे इन करोड़ों फरिश्तों के हाथ से छूट जाएगी और महशर के मैदान में खड़े हुए खरबा खरब इंसानों को भस्म कर देगी। ऐसा खौफ का मंजर होगा। आप फरमाते हैं जब उसको करीब लाया जाएगा लहा ज़फ़ीरुन व शहीक, वो चीख रही होगी, चिंघाड़ रही होगी और पुकार रही होगी और अल्लाह के नाफरमानों को अपनी तरफ बुला रही होगी। इस हाल में जब उसे मैदान महशर में पेश किया जाएगा तो जब वो अल्लाह के सामने आएगी तो ज़ोर से एक चीख मारेगी, जब वो चीख मारेगी तो हमारे नबी का इरशाद है, हदीस पाक में बताया गया है कि लम यक नबीयुन वला सिद्दीकुन वला शहीदुन इल्ला जथा अला रुकबतैहि साक़िता। सारे अंबिया भी, सारे औलिया भी, सारे सिद्दीकीन भी, सारे शुहदा भी, ये सब के सब घुटनों के बल ज़मीन पर गिर जाएंगे। जब आदमी अगले को मनाने से आजिज़ आ जाता है ना तो घुटने ज़मीन पर रख लेता है और कहता है तुझे ये देखो मैं हाथ जोड़ता हूँ, मेरे लिए आसानी करो ज़रा। तो हमारे नबी ने फरमाया खौफ की वजह से, घबराहट की वजह से, परेशानी की वजह से अंबिया भी घुटनों के बल गिर जाएंगे, सिद्दीकीन भी घुटनों के बल गिर जाएंगे और शुहदा भी जिन्होंने अपनी गर्दनें अल्लाह के नाम पे कटाई, अपनी बीवियों को बेवा किया, अपने बच्चों को यतीम किया, वो भी घुटनों के बल ज़मीन पे गिर जाएंगे और कहेंगे या रब नफसी नफसी ए अल्लाह बस मैं आपसे और तो कुछ नहीं कहता, मैं आपसे इतनी दरख्वास्त करता हूँ कि इस मुसीबत से मुझे बचाना, ये खा जाएगी मुझे, ये भस्म कर देगी मुझे, मेहरबानी कर मुझे इससे बचा। और इस मौके पे फरमाया कि वयंसा इब्राहीम इस्माईल व इसहाक, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे हज़रत इस्माईल को, अपने बेटे हज़रत इसहाक को भी भूल जाएंगे। ये हज़रत इब्राहीम को बहुत प्यारे थे क्योंकि दोनों बुढ़ापे की औलाद थे, बहुत प्यारे थे, मगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने इन प्यारे बच्चों को भी भूल जाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अपनी माँ मरियम को भी भूल जाएंगे और हर तरफ बस यही एक जुमला होगा, यही एक कलमा होगा जो हर एक ही ज़बान पर होगा, ए अल्लाह मैं कुछ नहीं चाहता, बस इस मुसीबत से मेरी जान बचा। लेकिन पूरे महशर के मैदान में एक हस्ती ऐसी होगी जिसका सर सजदे में होगा और वो रो रहे होंगे और वो बहुत रो रहे होंगे और वो कह रहे होंगे या रब उम्मती उम्मती
इलम, मैं अपनी ज़ात का सवाल नहीं कर रहा, अपने अहले बैत और सहाबा का सवाल नहीं कर रहा, मेरा सवाल तो अपनी सारी उम्मत के लिए है। जो चाहे कितना गिरा पड़ा गुनाहगार है, एल्ला आज मेरे उस गुनाहगार उम्मती को इस मुसीबत से बचा। अब बताइए, इस उम्मत का कोई सा उम्मती चाहे गुनाहगार क्यों ना हो, बेआसरा है? आपसे पूछता हूँ, बेआसरा है, बेसहारा है? जिस उम्मती का सिफारशी मोहम्मद मुस्तफ़ा हो, अहमद मुश्तवा हो, अल्लाह का हबीब हो, वजह कायनात हो, रिसालत माआब हो, उसे क्या टेंशन है फिर, उसे क्या परेशानी है, उसके लिए कितना बड़ा आसरा है। और नबी का इरशाद है, शफाअती ले अहलिल कबाइर मिन उम्मती, कल क़यामत के दिन मैं जब शिफात करूँगा ना, शिफात करूँगा तो सबसे पहले शिफात करूँगा अपने उन उम्मतियों के लिए जिन्होंने कबीरा गुनाह किए और बग़ैर तौबा के मर गए। मस्जिद नबवी में रियाजुल जन्नत के दरवाज़े पर जो सुनहरी दरवाज़ा लगा हुआ है ना, जालीदार दरवाज़ा रियाजुल जन्नत में, उसके ऊपर तख्ती पर यह हदीस लिखी हुई है। हदीस की तो पक्की किताब में है, लेकिन वहाँ भी लिखी हुई है, शफाअती ले अहलिल कबाइर मिन उम्मती, मेरी उम्मत के जितने गुनहगार हैं मायूस न हो, उनका सिफारशी मैं हूँ। कितनी बड़ी निस्बत हमें हासिल है, कितना बड़ा रुतबा हमें हासिल है, कितना बड़ा आसरा अल्लाह ने हमें दिया है, कितना बड़ा सहारा अल्लाह ने हमें दिया है। ये तो आखिरत में होगा, दुनिया में भी अल्लाह ने हमें अपने नबी के तुफेल, ज़रा देखिए तो सही क्या कुछ दे रखा है। आज दुनिया में कौन सी बुराई नहीं हो रही? आप तारीख़ इंसानियत की सारी बुराइयां इकट्ठी करें, सारी बुराइयां इकट्ठी करें, जिस जिस कौम ने जो बुराई की है उसको अपने पास दर्ज करें, जब वो पूरी फहरिस्त बन जाए ना, ये सारी फहरिस्त आपको हमारे बाज़ारों में मिलेगी, हमारे माहौल में मिलेगी, हमारे मुआशरे में मिलेगी। दुनिया जहाँ में जहाँ जहाँ जो जो बुराइयाँ हुई, वो सारी बुराइयाँ आज इस उम्मत में हो रही हैं, और ये बुराइयाँ एक एक होकर उन पिछली उम्मतों ने की, उस एक बुराई की वजह से अल्लाह ने उनका नाम और निशान मिटा दिया। हमारे अंदर वो मजमूआ बुराइयों का मौजूद है, फिर भी हम बचे हुए हैं। अल्लाह ने फिर भी हमारी जड़ें नहीं काटी, अल्लाह ने हमारी नस्लों को बर्बाद नहीं किया, अल्लाह ने हमें फाके भेज के भूख से हलाक नहीं किया, अल्लाह ने हम पे पत्थरों की बरसात नहीं बरसाई, अल्लाह ने हमें सूअर नहीं बनाया, बंदर नहीं बनाया, अल्लाह ने हमें कौम शुएब की तरह से आग के अंगारे नहीं बरसाए, अल्लाह ने हमें कौम लूत पर कितनी बेहयाई फैल गई है, जब से ये फेसबुक आया है, जब से ये इंटरनेट आया है, जब से ये यूट्यूब आया है, न औरतों में पर्दा रहा, न नौजवानों की निगाहों में हया रही, इतनी बेहयाई फैल गई है, इतना जिना फैल गया है, कोई रात हमारे शहरों में ऐसी नहीं होती जिस रात में कोई बड़ी तादाद में नौजवान जिना न करते हों, बुराइयाँ बदकारियाँ न करते हों। जिना सिर्फ शर्मगाह से नहीं होती, हमारे नबी ने फरमाया निगाहों से भी जिना होती, निगाहों से भी जिना होता है, ज़बान से भी जिना होता है, कानों से भी जिना होता है, ख्यालात को पकाने से भी जिना होता है। कितना जिना हो रहा है इन मोबाइलों में, क्या कुछ लड़कों ने रखा हुआ है, औरतों ने रखा हुआ है, मर्दों ने रखा हुआ है। जो बेहयाई कौम लूत में थी, उससे बड़े दर्जे में बेहयाई हमारे मुआशरे में मौजूद है, लेकिन अल्लाह ने हम पे पत्थर नहीं बरसाए, अल्लाह ने हमारी ज़मीन को उठा के ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर नहीं किया। ये क्यों, आखिर क्या वजह है, कौन से हमें सुरखाब के पर लगे हुए हैं, कौन से हम सारी रात तहज्जुद पढ़ते हैं और दाइम सहर है हमेशा, और दाइम सौम है हमेशा, रोज़ा रखने वाले हैं, बड़े परहेजगार हैं। मेरे दोस्तों, इसके सवा तो हमारे पास कुछ नहीं है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरस हा बरस की हमारे लिए मांगी हुई दुआएं और हमारे लिए बहाए हुए आंसू। जब हम अपने मुआशरे के हालात पे गौर करते हैं, अपने मुआशरे में होने वाली नाफरमानी को देखते हैं, तो ऐसे लगता है कि बस आज का दिन दुनिया का आखिरी होगा, अब जलजला आएगा, अब पत्थर बरस जाएंगे, अब अंगारे बरस जाएंगे, लेकिन ऐसे लगता है कि अल्लाह का अजाब भी आने का इरादा तो कर लेता है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं परिंदे के परों की तरह से सारी उम्मत को अपने अंदर ले लेती। जब आप दुनिया से जा रहे थे, तो दुनिया से जाते वक्त भी
अब अलैहिस्सलाम ने जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा या रसूलल्लाह अल्लाह को तो आपसे मिलने का इश्तियाक़ है, बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप रहना चाहें तो आपको रहने की भी इजाज़त है, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया मुझे भी अल्लाह से मिलने का इश्तियाक़ है, लेकिन जाने में सिर्फ एक ही रुकावट है, वो ये है कि अगर मैं अल्लाह के पास चला जाऊँ तो पीछे मेरी उम्मत का क्या बनेगा। चूँकि अल्लाह ताला ने अपने नबी से फरमाया था वमा कानल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम वअंत फ़ीहिम, मेरे नबी जब तक तू इनमें मौजूद है इनको अजाब नहीं दूंगा, अब मैं चला जाऊंगा तो फिर पीछे क्या होगा। और फरमाया वलो अन्नहुम इज़्ज़लमु अन्फुसहुम जाऊक फस्तगफरुल्लाह फस्तगफरुल्लाह वस्तगफर लहुमुर रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, ऐ मेरे नबी ये चाहे दुनिया भर की बुराइयां कर आपके पास आ जाएं, आप इनके लिए एक दफ़ा अल्लाह से दरख्वास्त करेंगे अल्लाह इनके सारे गुनाहों को माफ़ कर देंगे। अब ये वजह है टेंशन की, ये वजह है हमारे नबी को परेशानी की, मैं अगर दुनिया से चला जाऊं तो पीछे ये किसके पास जाएंगे, किससे दरख्वास्त करेंगे। और अजाब न देने का जो वादा है वो तो मेरे होने के साथ है, जब मैं इनको छोड़ के चला जाऊंगा तो फिर इनका क्या बनेगा। इसलिए आपने उस वक्त ये सवाल उठाया ए अल्लाह अगर मैं आपके पास आ जाऊँ तो पीछे मेरी उम्मत का क्या बनेगा। जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह के पास गए, अल्लाह के यहाँ से जवाब लाए ए मेरे नबी आप परेशान न हो, हम आपके बाद आपकी उम्मत को अकेला नहीं छोड़ेंगे, तना नहीं छोड़ेंगे, इनको बेयारो मददगार नहीं करेंगे, ला नखज़ुल उम्मतक, हम आपकी उम्मत को बेयारो मददगार नहीं छोड़ेंगे। तो बाज़ उलमा कहते हैं इसमें इशारा है कुरान पाक की पिछली आयत के एक अगले टुकड़े की तरफ वमा कानल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम वअंत फ़ीहिम वमा कानल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, ए मेरे नबी अगर आप इनमें मौजूद हैं इनको कभी नहीं पकड़ा जाएगा, ए मेरे नबी जब तक ये हमसे माफिया भी मांगते रहेंगे ना हम फिर भी इनको नहीं पकड़ेंगे, इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे फिर भी नहीं पकड़ेंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी कितनी बड़ी नेमत है, और फिर ये तो दुनिया में पता नहीं चलता ना, दुनिया में इसका एहसास नहीं होता कि हम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हुए तो क्या हुए, कौन सा फ़ायदा हुआ हमें, इसका अंदाज़ा नहीं होता दुनिया में, मरने के बाद इसका अंदाज़ा होगा। मरने के बाद हम सब काबिले रश्क होंगे दोस्तों, काबिले रश्क होंगे, हर नबी के साथ उसका मजमा लगा हुआ होगा, हर नबी के साथ उसका मजमा खड़ा हुआ होगा, एक तरफ आदम अलैहिस्सलाम का टोला होगा उनका मजमा होगा, एक तरफ नूह अलैहिस्सलाम की उम्मत खड़ी होगी, एक तरफ इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लोग खड़े होंगे, एक तरफ मूसा अलैहिस्सलाम के लोग खड़े होंगे, एक तरफ ईसा अलैहिस्सलाम के लोग खड़े होंगे, एक छोटी सी जमात को लेकर लूत अलैहिस्सलाम भी खड़े होंगे, और एक छोटी सी जमात को लेकर अय्यूब अलैहिस्सलाम भी खड़े होंगे, यहया अलैहिस्सलाम भी होंगे, ईसा अलैहिस्सलाम भी होंगे, सारे अंबिया होंगे। लेकिन ये हमारी कितनी खुशबख्ती और खुशकिस्मती है कि हर एक किसी और नबी के झंडे तले होगा, और हम और आप हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे तले आपके पहलू में खड़े होंगे। भाई सादत है कि नहीं है, दुनिया कितने रश की निगाहों से देखेगी जो मोहम्मद के दामन में खड़ा हो गया, जो मोहम्मद मुस्तफ़ा के पहलू में खड़ा हो गया, जो उनके झंडे तले खड़ा हो गया, भला उससे अल्लाह को गुस्सा आ सकता है, अल्लाह को उससे गुस्सा आ सकता है। शुक्र करें कि अल्लाह ने हमें अपने नबी अपने महबूब का उम्मती बनाया, और इसकी कदरदानी करें। और इसकी कदरदानी क्या है, इसकी कदरदानी क्या है, इसकी कदरदानी सिर्फ इतनी नहीं है, इसके हक की अदायगी सिर्फ इतनी नहीं होगी कि रबीउल अव्वल में हमने जलसे कर लिए, रबीउल अव्वल में हमने सीरत की कॉन्फ्रेंस कायम कर ली, और रबीउल अव्वल में हमने अपने नबी के गुण गा लिए, अपने नबी की तारीफ कर ली, अपनी अपने नबी की नातें पढ़ ली, सना कर ली। मेरे दोस्तों इससे हक अदा नहीं होगा, अगर इतने से हक अदा हो जाता तो खब्बाब की पिटाइयाँ न होती, बिलाल की पिटाइयाँ न होती, अम्मार के पूरी फैमिली की पिटाइयाँ न होती, इनकी माँ भी शहीद हुई, इनका बाप भी शहीद हुआ, ये खुद भी शहीद हुए, सारा ख़ानदान शहीद हुआ, इतना सताते थे इनको, इतना सताते थे अबू जहल कम वक्त इतना सताता था इनकी वालदा को भी, इनके वालिद को भी, और ख़ुद इनको भी धूप पे खड़ा कर देते थे मक्के की, और पिटाइयाँ करते रहते थे, करते रहते थे, लोहे की ज़रह पहना देते थे, सारा जिस्म झुलसता रहता था मक्के की गर्मी से, लोहे के गर्म होने की वजह से सारा जिस्म सारा दिन झुलसता रहता था।
अलैहिस्सलाम का जब कभी गुज़र होता, क्योंकि अलैहिस्सलाम भी बेबस थे उस वक्त, कुछ कर नहीं सकते थे। आपके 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 पास उस वक्त इतनी पावर नहीं थी, इतने मददगार नहीं थे आपके सहाबा में से कि आप उनको छुड़ा सकते। आप उनके पास से गुज़रते तो बस इतना कह के आप उनको तसल्ली देते, सबरन आल यासिर इन मौइदकुमुल जन्नत। ए यासिर की फैमिली वालों, ए यासिर के कुंबे वालों, ए यासिर के घर वालों, सब्र करो, तुमसे वादा है जन्नत में तुमसे मुलाकात होगी। मेरे दोस्तों, अगर ये जलसे जुलूस करने से ही रिसालत का हक अदा हो जाता, अगर जलसे जुलूस करने से ही, नाते पढ़ने से ही, सना बयान करने से ही, गुन गाने से ही, फजाइल बयान करने से ही, सीरत कॉन्फ्रेंस कायम करने से ही अगर रिसालत माआप की, रिसालत का हक अदा हो जाता, तो सहाबा को इतने पापड़ बेलने की क्या ज़रूरत थी, इतने रगड़े खाने की क्या ज़रूरत थी, इतने घर उजाड़े जाने की क्या ज़रूरत थी। इतना सस्ता नहीं है अल्लाह को राज़ी कर लेना, इतना सस्ता नहीं है नबूवत का हक अदा कर लेना, इतना सस्ता नहीं है रिसालत माआप का हक अदा कर लेना। रिसालत माआप का हक क्या है ये पूछो हज़रत खुबैब से, ये पूछो हज़रत उमारा इब्ने ज़ियाद से। ग़ज़वे उहुद में जब सहाबा शहीद हुए, आप खुद भी बहुत ज़ख्मी थे, जब आप ज़रा इफाका हुआ आपको, तो आपने फरमाया चलो शहदा में चक्कर लगाएं कि मेरे शहदा का क्या हाल है, कौन कौन शहीद हुए। अलैहिस्सलाम एक सहाबी को लेके शहदा में चक्कर लगाने लगे, तो एक सहाबी के पास से गुजरे उमारा इब्ने ज़ियाद रज़ी अल्लाह अन्हु, लेकिन उन देखा कि उनमें भी कुछ सांस बाकी थे, तो आप उनके करीब चले गए और आपने फरमाया उमारा क्या हाल है, तो वो बिल्कुल आखिरी लम्हात में थे, बोल नहीं सकते थे। आपने फरमाया उमारा कोई ख्वाहिश है, कोई वसीयत हो, कोई ख्वाहिश हो तो मुझे बता दो, मैं तुम्हारी वो ख्वाहिश पूरी करूँगा, मैं तुम्हारी वो वसीयत पूरी करूँगा। तो उमारा इब्ने ज़ियाद को बोलने की ताकत ही नहीं थी कि वो बोलते, बस और तो वो कुछ न कर सके, ज़रा पेट के बल घिसट कर उन ज़ख्मों के साथ अपने रुखसार को आका अलैहि सलाम के पाँव पर रखा, और फिर पाँव पर रखते ही उनकी रूह परवास कर गई। इनसे पूछें कि रिसालत का क्या हक है, जिन्होंने कदमों में जान देने को अपनी सादत समझा। आज तो हमसे रिसालत के हक की अदायगी में नमाज ही नहीं पढ़ी जाती, औरत से पर्दा ही नहीं ओढ़ा जाता, नौजवान से दाढ़ी नहीं रखी जाती, सर पे टोपी ही नहीं पहनी जाती, झूठ ही नहीं छोड़ा जाता, फेसबुक की बदकारियों से ही बाज नहीं आ पाते। इतनी हमें अपने नबी की नाखदरी हो रही है हमसे, इतने हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक से ना आशना है, आपकी शान से, आपकी इज्जत से, आपकी अजमत से ना आशना है कि हमसे इतने छोटे छोटे काम भी नहीं हो पाते, नजर ही नहीं झुका पाते हम। इसलिए मेरे दोस्तों, मैं भी आप भी इसको तय करें कि हम अपने नबी की कदर करेंगे, अपने नबी की रिसालत का हक अदा करेंगे, अपने नबी पे अपनी जान निछावर करेंगे, अपने नबी के तरीके को ज़िंदगी का मकसद बनाएंगे, अपने नबी के तरीके में ढल जाएंगे, सर के बालों से लेके पांव के नाखून तक हमारी 24 घंटे की ज़िंदगी अपने नबी के तरीके पर होनी चाहिए। कदरदानी ये है कि हमारी अपनी मर्जियां ख़त्म हो जाएं, हमारी कोई मर्जी नहीं, हमारा अपना कोई स्टाइल नहीं, हमारा अपना कोई रूप नहीं, हमारा अपना कोई तर्ज और तरीका नहीं, बस हमारा तर्ज वही है जो इमामुल मुरसलीन का है, हमारा अपना अंदाज वही है जो खातमुल नबीयीन का है। हमारे नबी जब हज के लिए तशरीफ़ ले गए तो हज़रत अली उस वक्त मौजूद नहीं थे, यमन गए हुए थे तबलीग के लिए। हमारे नबी ने हज़रत खालिद बिन वलीद को भेजा यमन तबलीग के लिए, लेकिन यमन वाले हज़रत खालिद की बात पे आमादा न हुए, मानने के लिए तैयार न हुए, इस्लाम में दाखिल होने के लिए तैयार न हुए। अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली से फरमाया तुम जाओ। हज़रत अली आए सनआ, सनआ में कबीला रहता है हमदान, उनको जमा किया और फरमाया मैं रसूलुल्लाह का कासिद हूँ, तुम्हारे पास रसूलुल्लाह का पैगाम लेके आया हूँ, अगर तुम सफ़े बना लो तो मैं तुम्हें रसूलुल्लाह का पैगाम सुनाऊँ। हज़रत अली ने चंद जुमले ही अपने नबी की के पैगाम के पढ़े, कबीले हमदान ज़ारो क़तार रोने लग गया और इस्लाम में दाखिल हो गया। फ़ौरन ख़बर हमारे नबी को पहुँची तो अब इस्लाम सजदे में गिर गए,
शुक्राने के तौर पे आप सजदे में गिर गए और आपने फरमाया अस्सलाम अला हमदान, अस्सलाम अला हमदान, अस्सलाम अला हमदान। मेरी दुआ है हमदान को अल्लाह उन्हें सलामत रखे, अल्लाह उन्हें सलामत रखे, अल्लाह उन्हें सलामत रखे। और आज भी सनआ में वो कबीला रहता है और उसके लोग अजीब हैं, देखने के लायक हैं, इतने अच्छी तबीयतों वाले हैं कि कुछ ना पूछो, लगता है कि 1400 बरस बाद भी हुजूर की दुआ के असरात इन पे मुरतब हो रहे हैं। अब हज़रत अली यमन में तबलीग कर रहे हैं, आप अलैहिस्सलाम का हज का इरादा हो गया, आप मदीने से चले मक्के की तरफ हज के इरादे से। तो हज की तीन किस्में हैं, एक हज क़िरान है, क़िरान, एक हज तमत्तो है, एक हज इफराद है, तीन किस्म का हज होता है। तो हमारे नबी ने, अब इसमें उलमा का इख्तिलाफ है कि कौन सा हज था, बास कहते हैं किरान था, बास कहते हैं तमत्तो था। हमारे नबी ने हज का एहराम बांधा और आप चल पड़े हज के लिए। अब हज़रत अली यमन में है, हज़रत अली को मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी हज के लिए गए हैं, कहने लगे हुजूर मक्के में और मैं यमन में, चलो हम भी चलते हैं मक्के। वो भी हज के इरादे से वहाँ से चल पड़े, लेकिन एहराम बांधते हुए ख्याल आया कि पता नहीं आप अलैहिस्सलाम ने इफ़राद का एहराम बांधा है, पता नहीं तमत्तो का बांधा है, पता नहीं क़िरान का बांधा है, हज तो वो ही करना है जो मेरे आका ने किया है। चुनाचे उन्होंने नियत कर ली, क्या नियत की वो बाद में बताऊंगा, वो बाद में बताऊंगा। वो हज की नियत करके मक्के में आ गए। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा अली तुम कौन से हज की नियत से आए हो, कहा या रसूल अल्लाह मैंने ये नियत की कि ए अल्लाह मेरी अपनी कोई नियत नहीं, बस मेरी वही नियत है जो मेरे आका की नियत है, जो आपकी है वही हमारी है। क्या अच्छा हो कि हर मुसलमान अपनी सारी मर्जियों से दस्तबरदार हो जाए, अपनी सारी ख्वाहिशात से दस्तबरदार हो जाए, गुनाहों से दस्तबरदार हो जाए और कहे कि मेरा कोई तर्ज नहीं, मेरा कोई तरीका नहीं, मेरा कोई रूप और रंग नहीं, मेरा कोई स्टाइल नहीं, बस मेरा स्टाइल, मेरा रूप और रंग, मेरा तरीका और तर्ज और अंदाज वही है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। और आप सलाम ने फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो जिन वाले स्टाइल को अपनाएगा, जो जिन वाले रूप को इख्तियार करेगा, कल क्यामत के दिन वो उसी के साथ होगा। कितनी बड़ी बिशारत है उन लोगों के लिए जो आज 15वीं सदी में लोगों के ताने सुनकर, लोगों की निगाहों में गिरकर, दुनियादारों की निगाहों में गिरकर नबी के स्टाइल को अपनाए हुए, नबी के रूप में जिंदगी गुजार रहे, नबी के रूप में रंगे हुए। कल क्यामत के दिन दुनिया देखेगी कि वो हुजूर के करीब कर होंगे और तरीके में मुखालफत करने वाले, रंगो रूप में मुखालफत करने वाले उम्मती होने के बावजूद भी आपसे दूर होंगे। इसलिए मैं भी आप भी इसकी नियत कर लें कि इंशाल्लाह हम अपनी ज़िंदगियां अपने आका के तरीके पर गुजारेंगे। भाई गुजारेंगे ना इंशाल्लाह, जिनकी दाढ़ियां नहीं है वो दाढ़ियां रखो, दरख्वास्त है रख लो दाढ़ियां, ज़िंदगी पे भरोसा नहीं है। हुजूर के दुश्मनों वाली शक्ल लेके कब्र में पहुँच गए तो बड़ा मसला हो जाएगा, बड़ी परेशानी उठानी पड़ेगी, कोई सिफारिश नहीं चलेगी, कोई नहीं आएगा फिर बचाने के लिए, ना बच्चे आएंगे, ना बीवी आएगी, ना रिश्तेदार आएंगे, ना कोई ताल्लुक वाले आएंगे। इसलिए मरे तो कम से कम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुशाबे चेहरा तो लेके मरे ना, दिल तो चलो अल्लाह ही अच्छा करता है, लेकिन कम से कम अपना जाहिर तो ऐसा बना के मरे कि जाहिर देख के ही अल्लाह को प्यार आ जाए, मेरे महबूब जैसा चेहरा लेके आया है। वही अल्लाह को प्यार आएगा कि नहीं आएगा। और जो हुकूकुल इबाद हैं उसकी पासदारी करें, माँ अगर जिंदा है उसके पाँव धो के पिए, बाप अगर जिंदा है उसकी दुआएं लें, माँ बाप की दुआओं से इंसान वहाँ पहुँचता है जहाँ अपनी सलाहियतों से, अपनी लियाकतों से, अपनी इस्तेदादों से नहीं पहुँच सकता। माँ बाप की दुआ ऐसी चीज़ है। भाइयों के हुकूक हैं, बहनों के हुकूक हैं, बीवी के हुकूक हैं, बच्चों के हुकूक हैं, इन सारे हुकूक की पासदारी हो, अदायगी हो, अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक अता फरमाए, इसकी कोशिश फरमाएंगे इंशाल्लाह। और जो आज तक गफलत की ज़िंदगी गुजर गई है इस पर तौबा कर लें। अल्लाह मेहरबान है, जो सच्चे दिल से तौबा कर लेता है अल्लाह उसके पिछले गुनाहों को माफ़ कर देते हैं। तो आप सारे भाई सच्ची तौबा करते हैं ना इंशाल्लाह, तो कौन कौन अपने आका वाली ज़िंदगी गुजारेगा इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तेरा शुक्र है, ए अल्लाह सबको तौफीक दे, और ख़ुद भी इसमें आए और उनको भी इसमें लाएँ, अपने आसपास ऐसा माहौल बनाएं, अपने घर में, महल्ले में, इलाके में, आसपास के देहातों में ऐसी मेहनत और कोशिश करें कि कहीं
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف زندگی نہ گزر رہی ہو، سارے مسلمان سچے غلام بن کر جی رہے ہوں، تو اس کی محنت کوشش بھی کریں گے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے.